क्या अपनी फर्स्ट डेट पे आप किसी को आपका फोन चेक करने देंगे? डेटिंग ऐप मिला ब्रो। घंटा इमेजिन ही है उस पे। आई थिंक ही सिंगल एज। Welcome to Phone Swap. It's a super awkward dating show. हेलो, हाय दिया। अभिषेक। मेरा नाम दिया बासु है, मैं 21 साल की हूँ और मैं एक फैशन स्टूडेंट हूँ, तो मैं काफी नर्वस हूँ बट आई होप आई टेक अवे समथिंग विथ मी टुडे। मेरा नाम है अभिषेक और मैं हूँ एक म्यूजिशियन और मैं हूँ जम्मू कश्मीर से। लड़की इंडिपेंडेंट रहनी चाहिए, उसका म्यूजिक टेस्ट अच्छा होना चाहिए। कोई जोक सुनना या गा के सुनाओ। हाँ। ज्यादा फनी लगे तो हंस देना, नहीं लगे तो तब भी हंस दूंगा। मैं फनी हूँ। मैं हंस दूंगा। वंस अपॉन अ टाइम जस्टिन बीबर ड्रग एडिक्ट हो गया था एंड उसका बर्थडे था, तो मैंने उसको लंबे लंबे मैसेजेस लिखे थे कि प्लीज कम बैक टू मी। पता नहीं, आई हैड हिम एज एन इमेजिनरी बॉयफ्रेंड। नाउ ही इज जस्ट अनलकी, हेली मिल गई उसको, व्हाटएवर। समझ रहे हो? वो अनलकी। हाँ। ये भी ठीक है, मतलब अपना ही जोन है। मेरा ईगो हर्ट हो रहा है यहाँ पे। Now, the moment of truth. We just let them know they have to trade phones. That's not a good thing. Do we have something else? Now I have to live with the fact that my phone is getting checked. How horrible can it be? I think मेरे phone में worst चीज can be pictures of my exes. मेरे फोन में ज्यादा से ज्यादा उससे मेरा एक बोल्ड शूट मिल सकता है या फिर कुछ पुरानी एक दो गर्लफ्रेंड एक्सेस की पिक्चर रहेंगी, तो थोड़ा सा रिस्की तो है। After snooping through their phones, these two will get to decide if they actually want a second date. Okay, let's start with Instagram. Decent है, हाँ, वो तो not bad. In fact, काफी cute भी है। क्यूट ही हूँ, वो तो मुझे पता है। Most of them are just nakeds, which is nice. गैलरी जाऊँ क्या? गैलरी क्यों जाऊँ? Who's that? Snapchat. को सुधरा हुआ टाइप का ही लग रहा है। ये वियर्ड एंगल से अपनी फोटोज लेना पसंद करते हैं जनाब, और फिल्टर के साथ फोटोज लेना पसंद करते हैं। क्रिंज। हम बनाए तो क्रिंज। ओ आई ऑल्सो नोटिस बम्बल समवेयर। हाँ, बम्बल देखो ना। मिला ब्रो, डेटिंग ऐप मिला ब्रो, मजे अब आएंगे। घंटा इमेजिन ही है उस पे। अच्छा, उसको किसी ने मैसेज बैक नहीं किया होगा। हाँ, बिल्कुल सही। आई थिंक ही सिंगल एज। आई एम श्योर वो कुछ अपने काम में बिजी होगा, व्हिच इज प्रीटी कूल। बिल्कुल, थैंक यू। इसका फोन काफी बोरिंग है, इसके फोन में लिटरली कुछ नहीं है। थैंक यू जी। हाँ, व्हाट्सएप चेक करते हैं हम इसका। बॉयफ्रेंड है कोई, ये चेक करते हैं। एंड आई लव यू। Oh my God, so embarrassing. Is he supposed to see these things? It's been an hour issue. I know I should call. Excuse me, that's an old chat. यार कि 2017 की चैट है इसकी शायद। Yes, now you realize. चलो एनीवेज, लड़की कहाँ चेक इन करती है। Oh or not, I don't know. What is he searching for? वो ये तो होगा फिर इसके फोन में। Oh my God, how does he know this? यार ये तो बड़ी अच्छी लड़की निकली, कुछ भी नहीं है इसमें तो। Yeah, bro, I did it for a friend, none of your business. इंस्टा खोलते हैं, रील्स देखते हैं। Okay. This was hot. पिक्चर तो लड़की ने काफी डाली है, बोल्ड भी है, मेकअप ज्यादा है। Is he supposed to say about my makeup? That's my wish. तो काफी अच्छी बना रखी है इसने अपनी इंस्टा प्रोफाइल। Yes, I work for it. बट मुझे लगता है कि ये और बेटर हो सकती है अगर ये खुद पे काम करे तो। खुद पे काम करेगा क्या मतलब है? What the hell? मेरे टाइप की तो वैसे नहीं है। Such a bad person, such a bad person. I'm so done. ओके जी, जितना जानना था जान लिया। Thank you. मेरा फर्स्ट क्वेश्चन सिर्फ ये है कि आपने किस हिसाब से बोला कि इसको अपने ऊपर काम करना चाहिए? मैंने आपको इस हिसाब से बोला काम करना चाहिए क्योंकि आपने बीइंग ए मॉडल आपने काफी अच्छे पिक्चर्स अपनी डाली है। हाँ जी। मैं चाहूंगा वो और बेटर हो सकती थी। अच्छा, अगर आप खुद पे और काम करो। आपको क्या पता मेरी बॉडी किस चीज से गई है तब जाके ये हुआ है। आप अभी ज्यादा सीरियस हो रहे हो। हाँ जी। वैसा नहीं था मेरा मतलब। हाँ जी। चिल रहिए, कूल, ठंडे कूल। हाँ, कूल रहिए, है ना? हंसी रहिए, हंसते अच्छे लगती हैं। आई लाइक योर प्रोफाइल, लव्ड इट, अमेजिंग, गुड जॉब। मैंने भी तो कहा आपकी प्रोफाइल अच्छी थी। हाँ जी, थैंक यू। बट ओयो कौन चेक करता है? काफी स्मार्ट हो। तो ये 10 की बुकिंग किसकी थी? अरे ये सब डिस्कस नहीं करते ब्रो। So, do they want a second date?
It's time to trade back phones and find out. Yes, she is sweet. I guess we should meet again. शुरू से सब सही चल रहा था और मुझे लगता है ये चीजें सॉर्ट आउट हो सकती हैं इजीली. लिटरली मतलब यू आर स्वीट. Thank you. No, I like how you calmed me down, but I don't think we will actually vibe. Cool. Bye. Bye. मुझे पता है कि मैं उससे वाइब नहीं कर पा रही थी, तो मैंने ब्लंटली मना कर दिया. ठीक है, हम फ्रेंड्स बनेंगे, बट नॉट फॉर अ डेट. वैसे मैं उसका नो एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था. मेरे लिए काफी शॉकिंग था ये, क्योंकि सब कुछ सही चल रहा था. बट उसकी मर्जी, उसका दिल, हम क्या कर सकते हैं.